गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। देश विदेश केते बड़े गुरुत्वपूर्ण खबर मजेदार खबर को नहीं मो रूपक पुणी थे आप समस्त को स्वागत करुच्ची आम चैनल ओडिशा प्राइड रे। सबुदिन परी फ्रेंड्स आज सकाल बहुत गुड़ाए गुरुत्वपूर्ण खबर आसी आपंकर जाना भाया खबर जमती कि आग को मागणारे मिलवाई जाऊँगी 50 केजी चाउल ता सहित 500 टंका। तेबे ये मागणारे चाउल एवं टंका कौ मानक मिल केमिति मिल से नहीं कौन आसी खबर संपूर्ण वीडियो आपण मैंने तार अपडेट पाइपर। ता सहित फ्रेंड्स भत्ताकारी सबुठ बड़ खबर कि सेप्टेम्बर मासरे मिलवाई जाऊँगी 4 मासर आगुआ भत्ता ता नहीं कौन आसी संपूर्ण अपडेट वीडियो आपण मैंने जानीपारे। एमती फ्रेंड्स आज सकाल सकाल देश विदेश अनेक बड़ बड़ गुरुत्वपूर्ण खबर अपडेट ए वीडियो बास आगामी किछि मिनिट मध्य आपण मैंने जाना पाइबे। एणु सबुदिन परी फ्रेंड्स आप समस्त को गोटे अनुरोध करी टिके समय दे वीडियो को शेष पर्यटन देखूँ जहाद्वारा आज सकाल देश विदेश सब खबर संपर्क में आपण मैंने निजे अपडेट रही पारे। आए पर्यटन जब वीडियो को लाइक करना समस्त निज गोटे गोटे लाइक करने सहित चैनल जब नुआ आसता चैनल को सब्सक्राइब कर साइड बेल आइकन को प्रेस करनी जहाद्वारा परवर्ती वीडियो अपडेट आपण मैंने पाइपर। तो चलते फ्रेंड्स डेरी करवानी आज सकाल जहाँ भी सब गुरुत्वपूर्ण खबर अच्छी गोटे पर गोटे नजर पकेबा। आसुची बड़ खबर पूर्वतन राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी वियोगरे 7 दिनिया राष्ट्रीय शोक। तेबे ट्वीट करी शोक प्रकाश कले देशर बहु विशिष्ट व्यक्ति। तेबे गतकाली पूर्वतन राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी वियोगरे भारत सरकार गभीर शोक व्यक्त करिसेंती। तेबे दिवंगत मुखर्जी सम्मानार्थे 7 दिनिया माने 31/8/2020 रु 6/9/2020 राष्ट्रीय शोक पालन करा जिवो। तेबे राष्ट्रीय शोक समय रे नियमित जातीय पताका उड़ुथुबा समग्र भारतर अट्टालिका मानक उपरे ताहा अर्धनमित होई रहिबो। कौनसी प्रकार राष्ट्रीय मनोरंजन आयोजन हो पारिबो नाही। तेबे राज्य सरकार मध्य प्रणब मुखर्जी वियोगरे 7 दिनिया राज्य स्तरीय शोक पालन लगी घोषणा करिसेंती। तेबे गतकाली यही दुखद समाचार सुनिबा परे देशर बहु प्रमुख व्यक्ति ट्वीट करी सेमानकर शोक वार्ता जणाइछंती। आसुची परवर्ती खबर कोविड नियम पालन करी दुर्गा पूजा आयोजन को अनुमति देले हाईकोर्ट। तेबे सहरर पुरातन बालू बजार पूजा कमिटी पक्षरु सभापति तथा आईनजीवी सूर्यकांत सांगनेरिया और संपादक राजेंद्र सामल और रमेश चंद्र बेहेरा दायर करिथिबा जनस्वार्थ मामलार शुणाणी करी हाईकोर्ट राज्य और केंद्र सरकार कोविड गाइडलाइन अनुसरण करी दुर्गा पूजा पालन को अनुमति देइचंती। तेबे गत 24 तारिख दिन बालू बजार पूजा कमिटी पक्षरु आवेदन में दर्शा जाइतिला कि दीर्घ 500 वर्षरु अधिक समय धरी बालुका बजार दुर्गा पूजा परंपरा बजाय रखी पूजा आयोजन करा जाउछि। तेबे अतीत में विभिन्न समय विभिन्न समस्या देखा देइथिबा बेले एही परंपरा केबे भांगी नाही। तेणु चलित वर्ष कोविड-19 कटकणा मध्य बालू बजार मंडपरे दुर्गा पूजा आयोजन पाई अनुमति दिया जाऊ। तेबे सोमवार यही आवेदनर शुणाणी करी हाईकोर्ट कोविड गाइडलाइन पालन करी सामाजिक दूरता अवलंबन करी भीड़ न जमाई और मास्क पिंधि पूजा पालन करा जाई पारे बोली निर्देश देइचंती। आसुची आउ एक बड़ खबर सेप्टेम्बर 30 सुधा हेबो यूजी और पीजी शेष वर्ष सेमिस्टर फाइनल परीक्षा। तेबे अक्टोबर 31 तारिख सुधा परीक्षा फल बाहरिबो। यूजीसी मार्गदर्शिका अनुसार राज्य विश्वविद्यालय और स्वयंशासित महाविद्यालय अंडर ग्रेजुएट शेष वर्ष सेमिस्टर फाइनल परीक्षा एवं पोस्ट ग्रेजुएट शेष वर्ष सेमिस्टर फाइनल परीक्षा यही सेप्टेम्बर 30 तारिख मध्य अनुष्ठित हेबो एवं अक्टोबर 31 तारिख सुधा समस्त परीक्षा फल प्रकाश पाइबो। तेबे यूजीसी मार्गदर्शिका अनुसार परीक्षा ऑफलाइन ऑनलाइन बा मल्टीपल चॉइस ओपन बुक एवं ओएमआर आदि जेकोसी अनुमोदित पद्धति रे करा जाई परिबो। तेबे संपृक्त विश्वविद्यालय और स्वयंशासित महाविद्यालय माने उपयुक्त परीक्षा पद्धति विषय रे निष्पत्ति नेबे। केंद्र निष्पत्ति मानिबेनी ममता। तेबे पश्चिमबंग रे सेप्टेम्बर शेष पर्यंत वृद्धि पाइला लॉकडाउन 3 दिन रहिबो शटडाउन। कोविड-19 बा नोवेल कोरोना भाइरस संक्रमण को दृष्टि रखी आसंता सेप्टेम्बर मास 30 तारिख पर्यंत समग्र पश्चिमबंग रे लॉकडाउन जारी रहिबो एवं 3 दिन पाई पूरा राज्य शटडाउन रहिबो बोली गतकाली अपराह्न रे मुख्यमंत्री ममता बनर्जी घोषणा करिसेंती। तेबे सेप्टेम्बर 8 तारिख रु राज्य रे सीमित मेट्रो रेल सेवा आरंभ करने को अनुमति देइचंती मुख्यमंत्री सुश्री ममता। पाणीपाग को नहीं आसुची परवर्ती खबर आज 5 तारिख जाए वर्षा। तेबे राज्य में 3 रु 4 दिन पाग सुखिला थिबा बेले पुणी आज 5 तारिख जाए प्रबल वर्षा होवार संभावना रही। तेबे आज राज्यर 8टी जिले में प्रबल वर्षा संभावना अच्छी। सेहीपरि 2 तारिख में किसी जिले में प्रबल वर्षा संभावना थिबारु येलो वार्निंग जारी करा जायछि। भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु कहा जायछि जे आज राज्यर 8टी जिले में प्रबल वर्षा हेबो। सेथिपई एही 8टी जिला पई येलो वार्निंग मध्ये जारी करा जायछि। आज येलो वार्निंग जारी करा जायथिबा जिला गुड़िक मध्य केउझर मयूरभंज जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा रायगड़ा गजपति मालकानगिरी जाजपुर जिला मध्य रही। तेबे एही जिला मानकरे प्रबल प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही।
आसुची परवर्ती बड़ खबर सेप्टेम्बर 30 पर्यंत अंतर्जातीय विमान उड़ाण उपरे प्रतिबंधक लगाइले केंद्र सरकार। तेबे आज देश में कोरोना संक्रमितों संख्या 36 लाख अतिक्रम करिछि। एहा सत्ते सारा देश में लागिथिबा प्रतिबंधक को धीरे धीरे कोहल करिबारे लागिछन्ति केंद्र सरकार। तेबे अनलॉक 4 रे मेट्रो यातायात आरंभ पई अनुमति दिया जाई सारिथिबा बेले एबे भी अंतर्जातीय विमान उड़ाण उपरे प्रतिबंधक लगा जाइछि। तेबे अनलॉक 3 रे अगस्त 31 पर्यंत अंतर्जातीय विमान उड़ाण उपरे प्रतिबंधक लगा जाइथिबा बेले एबे एही प्रतिबंधक को सेप्टेम्बर 30 पर्यंत घुंचाई दैछन्ति केंद्र सरकार। तेबे विदेश रे फसी रहितिबा लोक माने आशा करिथिले जे अनलॉक रो चतुर्थ पर्याय रे सरकार अंतर्जातीय विमान उड़ाण आरंभ करिवे, किंतु ताहा होई पारि नाही। तेबे अंतर्जातीय विमान उड़ाण उपरे सरकार आसंता सेप्टेम्बर 30 पर्यंत प्रतिबंधक लगाइछन्ति। जनधन योजनार 6 वर्ष पूरा हेबा अवसर में खाताधारी को एमिति उपहार देले सरकार। तेबे प्रधानमंत्री जनधन योजनार 6 वर्ष पूरा हेबा अवसर में सरकार खाताधारी को किछि सुविधा जोगाई दैछन्ति। एही नुआ सुविधा अनुसार जो ग्राहक माने 28 अगस्त 2018 परे खाता खोलिचंती सेमानंक रुपया कार्ड रे बीमा कभर देबा पई निष्पत्ति निया जाइछि। एहा सहित ओभरड्राफ्टर सीमा मध्य वृद्धि करी 10,000 टंका कर दिया जाइछि एवं बिना कौनसी शर्त रे 2,000 टंका पर्यंत ओभरड्राफ्टर मध्य सुविधा दिया जाइछि। अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण कहिसेंति कि आर्थिक समावेश पई राष्ट्रीय मिशन रूपे 6 वर्ष पूर्व आरंभ करा जाइतिबा ही प्रधानमंत्री जनधन योजनारू ए पर्यंत 40.35 कोटी अधिक लोकों को फायदा मिली। यह एक जनकैंद्रिक योजना। तेबे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2014 रे स्वाधीनता दिवस अवसर में यही जनधन योजना नहीं घोषणा करथिले एवं सेही वर्ष 28 अगस्त रे ही यही योजना को आरंभ करा जाइथिला। आसुची आउ एक बड़ खबर, धोनी भली रूम न मिलबारु आईपीएल छाड़िले रायना। तेबे सीएसके दलर स्टार क्रिकेटर सुरेश रायना को एथर आईपीएल रे देखा मिलबनी। तेबे चलित वर्ष रायना आईपीएल खेलिबा को यूएई जाइथिले मध्य अधारु टूर्नामेंट रो ओहरी जाइछन्ति। तेबे से काहेकि आईपीएल छाड़िले ताकु नै वर्तमान अनेक चर्चा होउची। ए भितरे रायना आईपीएल छाड़िबार आउ एक कारण मध्य सामना को आसीची। एक जातीय गणमाध्यम रिपोर्ट अनुसार रायना एथर आईपीएल छाड़िबा पछरे रूम विवाद रहिची। क्रिकेटर धोनी भली रायना को रूम न मिलबारु से आईपीएल छाड़ी चर्चा होउची। तेबे रायना रहणी पाई दुबई रो एक स्टार होटल रे रूम बुक होइथिला, हेले से रूम को नहीं सुरेश रायना खुशी नथिले। फ्रांचाइज धोनी को जेभली रूम देइची तांको मध्य से भली रूम देबाको रायना कहिथिले, हेले फ्रांचाइज एथिरे राजी न हेबारु क्रोधवशत रायना आईपीएल छाड़िथिबार मध्य कुहा जाउची। तेबे अन्यपटे रायना जेउ दिन आईपीएल छाड़िबा नै घोषणा हैला, ठीक यार पूर्व दिन चेन्नई दलर किछि स्टाफ मध्य कोरोना पॉजिटिव चिन्हट होइथिले। एथि सहित रायनांको पीओसांको मध्य किछि लोक आक्रमण करी हत्या करिथिबारु से आईपीएल छाड़िथिबार कथा कुहा जाउची। आसुची परवर्ती बड़ खबर, बन्या क्षतिग्रस्त परिवार को मिलिबो 50 केजी चाउल और 500 टंका। तेबे आकाशमार्गरू बन्यांचल परिदर्शन परे सहायता राशि घोषणा कले मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक। बन्या क्षतिग्रस्त परिवार पई मुख्यमंत्री सहायता कि बन्या क्षतिग्रस्त होइतिबा प्रत्येक परिवार को 50 केजी चाउल सहित 500 टंका आर्थिक सहायता दियाजिबो। आकाशमार्गरू बन्या क्षतिग्रस्त अंचल बुली देखिबा परे सहायता राशि घोषणा करिसेंति नवीन। यहा सहित एक उच्चस्तरीय बैठक रे बन्या परिस्थिति, रिलीफ और पुनरुद्धार कार्यर मध्य समीक्षा करिसेंति नवीन। भत्ताकारी आसुची परवर्ती बड़ खबर, यह सेप्टेम्बर रे मधुबाबू पेंशन योजना रे हिताधिकारी को मिलवा जाउची 4 मासर आगुआ भत्ता। तेबे राज्य में मधुबाबू पेंशन योजना रे थिबा हिताधिकारी को सेप्टेम्बर मासरे एककालीन 4 मासर भत्ता मिलिबो। सेप्टेम्बर मासरे एककालीन, सेप्टेम्बर, अक्टोबर, नवेम्बर और डिसेम्बर मासर भत्ता एकाथरे प्रदान करा जिवो। एने सामाजिक सुरक्षा मंत्री अशोक पंडा सूचना दैचंती। सूचना योग्य कि वर्तमान राज्य में 48 लाख मधुबाबू पेंशन उपभोक्ता रहिचंती। एथि सहित चलित वर्ष जुलाई मासरे मध्य राज्य सरकार ई कोरोना पाई राज्य में थिबा 48 लाख मधुबाबू पेंशन उपभोक्ता को 4 मास पर्यंत 1000 लेखाएं अतिरिक्त सहायता प्रदान करिवार घोषणा करथिले एवं उपभोक्तांकर एही अर्थ मध्य दिया जाउची बोली विभागीय मंत्री अशोक पंडा सूचना दैचंती। जनगणना वर्षे विलंब हो पारे। तेबे देश में चलित दशंधिर जनगणना और जातीय जनसंख्या पंजिका प्रस्तुति कार्य वर्षे विलंब हो पारे। उक्त कार्य चलित वर्ष एप्रिल 1 तारिख रु सेप्टेम्बर 30 तारिख सुधा हेबार कार्यक्रम रहिथिला,
किंतु कोरोना महामारी पई एहाकु घंचाई दिया जाइथिला। तेबे कोरोना संख्या बढ़ी बढ़ी चलिथिबारु एही कार्य केबेठारु आगको आरंभ हेबो ताहा एबे मध्य कुहा जाई परिबो नाही। तेबे वर्तमान स्थिति रे जनगणना एक जरूरी कार्य नुहे। जदि एहा वर्षे विलंब हुए ताहेले मध्य भी कोनोसी क्षति हेबो नाही बोली सीबीआई रो जने अधिकारी कहिसंती। तेबे 2021 जनगणना ओ एनपीआर पई कार्य केबे आरंभ आगको हेबो से नहीं एजें कोनोसी निष्पत्ति होई नाही। किंतु एहा निश्चित जे कोरोना संक्रमण बढ़ुथिबारु एहा 2020 मसिया रे हेबो नाही। बास इतला फ्रेंड्स आज सकाल सकाल देश विदेश केते गुरुत्वपूर्ण खबर आशा करूची वीडियो निश्चित भाव आपन मानकु भल लागिथिबो। जदि फ्रेंड्स वीडियो भल लागिथाय ए पर्यंत जदि वीडियो को लाइक करनांती समस्त निज आडू लाइक करबा सहित अन्य मानक संगे वीडियो को शेयर करिया पय आदो भूलिबे नाही। चैनल ले जदि नवा आस्थांती सब्सक्राइब करी ऑल नोटिफिकेशन को मध्ये प्रेस करनेबे परवर्ती वीडियो अपडेट पाया पई। तो फ्रेंड्स काली पुडी ठीक एही समय देश विदेश आउ केतक नवा नवा खबर सहित आपन मानक सह देखाबो। से तुजे विदाय दियंतु। धन्यवाद।